हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ऑन आवर चैनल। टीटू गुट्टू और राधे रेडी हैं न्यू गेम के लिए। राधे हैंगिंग कर रहा है, देखो आप, हैंग कर रहा है बिल्कुल। और आज देखने वाले हैं आपकी जो राधे है वो कितना एक्टिव है टीटू और गुट्टू के अकॉर्डिंग। ज़्यादा एक्टिव है ये। और टीटू और गुट्टू ऐसे नीचे लटक के खाने के लिए नहीं ले पाते, लेकिन कोशिश कर रहे हैं और बहुत जल्दी इनको भी सिखा देंगे। आज राधे को देखो आप कि दोनों से कैसे जीतेगा हर बार। वीडियो में एंड तक बने रहें, बहुत ही अच्छी वीडियो है ये और आपको ज़रूर पसंद आएगी। हेलो गुरु, वेरी गुड बॉय। हेलो गुरु, वेरी गुड। हेलो गुरु, हेलो, वेरी गुड। बाय करो, बाय बाय करो। आप देख रहे हैं ना, टीटू नीचे नहीं आ पा रहा है और कुछ दिनों के बाद हम इसको ट्रेन कर देंगे इसके लिए भी कि वो नीचे आके खुद खाएगा। और राधे इसके लिए खुद ट्रेंड हुआ है। ये थोड़ा बहुत मैंने किया था इसको बहुत पहले, लेकिन वैसे इसने खुद ही सीखा है अच्छे से।
तो इससे पता लगता है सभी पैरट अलग अलग कामों में माहिर होते हैं। इसको ट्रेन करूँगा मैं, गुट्टू को और टीटू को, दोनों को, फिर देखते हैं। अभी गुट्टू तो ऊपर रेस्ट कर रहा है, ऊपर से देख रहा है वो। अभी दिखाते हैं आपको गुट्टू को, अभी नीचे लेके आते हैं। कुछ फ़ोटोज़ आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये वाली वीडियोस भी चैनल के ऊपर अवेलेबल है। ये वीडियोस भी आप देख सकते हैं, आप बहुत एंजॉय करेंगे।